गुड इवनिंग मैम। गुड इवनिंग। गुड आफ्टरनून मैम। यस गुड आफ्टरनून अंकुर। यस ईयर ऑफ गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी। गुड आफ्टरनून। अंगद एंड मनमीत कौर प्लीज जस्ट गिव फाइनल कॉल टू द स्टूडेंट्स सो दैट दे कैन जॉइन क्विकली। ओके मैम। चुका है Angad and Manmeet, can you please tell me what is the total strength of the class? Ma'am, 58. 58. Okay, there are 40 students right now. Okay, fine students. So, 41. Now we have left with third and fourth unit. And since you all know this is a non-university subject, aapka midterm to ho gaya exam aapka, you won't have your end term exam for this. आपके सब्जेक्ट का ह्यूमन वैल्यूज एंड प्रोफेशनल एथिक्स इंटर्म एग्जाम नहीं होना राइट। तो जो 20 मार्क्स का असेसमेंट यू ऑल नो थ्रू योर एमसीक्यूज राइट। प्लीज रिप्लाई यस नो। यस मैम। ओके तो अब 10 मार्क्स का आई हैव योर सब्जेक्टिव आंसर्स व्हिच आई लेट यू नो विद इन 1 week और 2 weeks। ओके देन वी आर लेफ्ट विद 70 मार्क्स ऑफ असेसमेंट। ओके उसके लिए यू विल बी हैव कि अभी क्लास को आई डिवाइड द क्लास विद द प्रोजेक्ट। ओके यू हैव टू मेक अ पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन। यू हैव टू सबमिट द प्रोजेक्ट ऑन इट। देन यू आई गिव यू टू असाइनमेंट्स एंड वन मोर टेस्ट क्लास टेस्ट ऑफ 10 मार्क्स। सो योर प्रोजेक्ट विल बी ऑफ 20 मार्क्स।
The PowerPoint presentation will be of 20 marks, two assignments of 10 marks each, and a written and a test in Google form of 10 marks again. So that will make your 100 marks assessment. Is that clear, everybody? Yes, no, please reply. Yes. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, so the topics, now I need your help of CRs right now, because do you have a combined list of your class of 58 students? Yes, CRs, Angad, Manmeet, aapke paas list hai, class list? Yes, ma'am. Okay, so there are 58 students, so 5 students ka ek group banana hai. So I'll write the topics in the chat box. So we'll divide the class accordingly. Okay. Can I give the instructions for the project? Group apne aap decide nahi kar sakte ho. Aman, what happened? Main group apne aap decide nahi kar sakte matlab ye pass kar de apne ko. Ye tabhi main CR ki help le rahi hu. You can talk to CR. Agar main aapko जो लिस्ट है ये अकॉर्डिंगली या सिंस इज ऑनलाइन मोड मे बी यू डोंट नो ईच अदर आल्सो सो दैट्स व्हाई आई थॉट दैट द सीआर विल हेल्प मी आउट इन दिस तो सीआर विल ऑर्गेनाइज द थिंग्स ना अंगद एंड मनमीत विल कोऑर्डिनेट विद यू पीपल यस मैम वी विल कोऑर्डिनेट विद देम ओनली जस्ट गिव मी 5 मिनट्स आई एम राइटिंग डाउन द टॉपिक्स इन द चैट बॉक्स And Siyas, Angad and Manmeet, please note down these topics. Ma'am, and the group is of 5 members, you're saying. Hold on. Let me first write the topics. First topic is ethical human conduct. Second topic is human skills, sincerity and fidelity. Our topic is eco-friendly production system. Fourth topic is professional accountability. Fifth topic is role of a professional. Sixth topic is professional ethics.
Seventh topic is technology and society. Eighth topic is ethical obligations of engineering professionals. Ninth topic is role of engineers in society. Tenth point is role of engineers in nation building. Eleventh is role of engineers in the world. The 12th topic is professional responsibilities of engineers, which will include collegiality, loyalty, confidentiality, conflict of interest, and whistleblowing. Okay, Angad, Manmeet, have you noted down all these topics? Yes, please reply. CRs, Angad, Manmeet. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Manmeet Kaur, you also? Are you there? Ma'am, Manmeet is not in the class. She is waiting in the lobby. Okay, but I have not got any intimation for her. Tell her to rejoin. Okay, ma'am. मैम उसके नेट में थोड़ी सी प्रॉब्लम है बिकॉज आई हैव नॉट गॉट एनी वर्थी वेटिंग इन माय वेटिंग रूम नोबडी इज देयर मैम आई हैव टोल्ड हर ओके सो ये ना यस शी हियर शी इज सो आई राइट डाउन अगेन ऑल द टॉपिक्स फॉर द सीयर्स कि नहीं वो तो दोबारा नहीं हो सकता सो अंगद आपने तो नोट डाउन कर लिया है ना टॉपिक्स
हमारे ग्रुप में आ गया मैम. ओके ग्रुप में आ गया फाइन. तो दीज आर द 12 टॉपिक्स एंड यू हैव 58 स्टूडेंट्स इन ऑल. So if I divide the students according to the list of the rank list I have, so that I don't think so. I don't know who is in talking terms with who, who knows who. I don't know. So you can talk to your CRs, Angad and Manmeet. And Angad, Manmeet, please help me with defining a group of five students in one group. With one topic. Okay, ma'am. Okay. So you will be given a topic, everybody, and you have to give a PowerPoint presentation. Now, this PowerPoint presentation, five students have to give together. Okay. And that accordingly, all the contributors, it's not that only one person is going to work and the other will just sit there and just have, you know, benefit. You just have a color time. I don't need to have to work. Everybody has to contribute. Because as I told you, this is 70 marks assessment. 20 marks aapki PowerPoint presentation par hoega. How is your presentation? Aapne kya apne, how did, what was your content in it? How could you, you know, present yourself, your oratory skills, how well you can define your topic? Okay. Or 20 marks, jab ye soft copy aap dikhaoge PowerPoint presentation ka, then I want that project also. In the project file, five students ka ek project file banega. And that you will submit in the Google Classroom. Okay. That will be also a soft copy with lots of images and content. Okay. And then wo 20 marks ka PowerPoint presentation ho jayega, 20 marks ka aapka project ho jayega. 40 marks ye ho jayenge, do assignments main aapko dungi. Okay. That will be 10 marks each. And ek 10 marks ka Google form mein ek aur test conduct, task test conduct karenge. That will be 70 marks, which will make 100 marks for your internal assessment of human values and professional ethics. And these 100 marks are going to be included in your overall percentage. So this can really boost your percentage many folds if you take it seriously. So if you are not giving presentation, usme zero lag jayega, to aapka percentage pe effect ho jayegi. Project mein submit nahi kara, then again it's problematic. Assignment nahi diya, 10 marks se do assignments. Date kab tak kiya? Date to bhaiya 20th March tak sab kuch finish karna hai humne, right? So next week se I'll be starting with the presentation. Since agar ye ho jayenge 12 groups hi honge. Next week kar sakte ho? तब टाइम कितना बचेगा बेटा बताओ आप मेरे पास. I don't have time. टाइम मिल जाएगा प्रिपेयर करने का मैम, बाकियों ने भी काम किया होगा. क्योंकि बेटा आपको 20th मार्च इज द लास्ट टीचिंग डे ऑफ द सेमेस्टर, उसके बाद यू हैव अ प्रिपरेटरी लीव, देन योर एग्जाम्स आर गोइंग टू स्टार्ट. तो यू हैव टू बी ऑन टोर, यू हैव टू वर्क वेरी हार्ड नाउ मैम. व्हाट विल बी द टाइम लिमिट फॉर ईच ग्रुप फॉर द प्रेजेंटेशन? टाइमिंग 3 टू 4 मिनट्स. I'm not asking much from you at all. Oh yeah, ma'am. Then it's okay. So five students ko present karna hai. Ek ek minute, ek jina bol dega. 5 minute laga lo. 5 minutes maximum, okay na? Yes, ma'am. It's not a big deal. Aur 5 dino ko ek group effort karne ko bol rahi. Individually karna hota, that would be a task for you. So I'm helping you out. So you'll get good marks. Thoda sa you have to work on, you have to coordinate karna aapko apne group members ke saath. But then you have to jo project file hogi, first page par you'll write your name, your topic's name and all the group members name. Aur jo jo group members contribute karenge project file mein, us page pe student ka naam hoega, name and your, if you get the enrollment number or the rank, anything which you have. Okay, so PowerPoint presentation, I would say it should be maximum of, if there are 5 students in a group, 12 to 15 slides. Har ek students 2 ya 3 slides explain kar do. Next week se. Next week se hi hoega. Not this week. Next Tuesday. Yes. Ho jayega next week to. Okay, ED ki hame sheet chahiye part. Beta mushkil hai, you have to do it. Next week thoda mushkil ho jayega mam. Ek ke take a zero de. Are you ready for it? Mam. हाँ. मैं एक्चुअली मैम क्या है कि मैम ईडी वाले सर ने भी हमें बहुत सारा काम दे दिया है. 126 की फाइल बनानी है. 126 पेजेस की फाइल मैम. लुक से मरप्रीत मेरी बात सुनो, ये 70 मार्क्स का असेसमेंट है मेरा पूरा. उनका तो 25 मार्क्स का इंटरनल असेसमेंट है. मेरे को 75 मार्क्स को जस्टिफाई नहीं करना.
और मेरे को हर एक 20th मार्च इज द लास्ट टीचिंग डे ऑफ द सेमेस्टर. फेब्रुवरी आज क्या देख लो 23rd फेब्रुवरी, आपको वन वीक का टाइम दे दूं. अगर मैं 1st मार्च से स्टार्ट करूंगी तभी तो मेरे पास कितनी आई हैव मैक्सिमम 4 क्लासेस और 12 प्रेजेंटेशंस लेनी है 12 ग्रुप्स की, तो इट विल टेक टाइम. तो वन वीक का टाइम दे. और आपको क्या बोल रही हूँ, आपको हर एक स्टूडेंट को 2-3 स्लाइड्स को एक्सप्लेन करना है, नॉट अ बिग डील. थोड़ा तो आपको करना ही पड़ेगा. ग्रुप की लिस्ट आपको कब तक देनी है बना के? ये अंगद और मनमीत मेरे को आज दे देंगे शाम को. आज दे कोऑर्डिनेट विद यू. हमारी नेक्स्ट क्लास कब होती है CSE3 के साथ? इज इट ऑन फ्राइडे? लेट मी चेक. Can you tell me which day we have a next class? Thursday. I think aaj agar list ban gayi, chalo kal tak ban jayegi list. Thursday ko I'll again give all the, you know, sari inputs. Jo aapko koi problem face karo, you can tell me. And by next Tuesday, we will starting with the PowerPoint presentation. Main aapko Thursday ko to nahi kari na presentation dene ko. मैम हमारे लिए तो मुश्किल है सेल्फ स्टडी का, तो टाइम ही नहीं. तो नहीं है टाइम तो दिस इज यू हैव टू फेच टाइम. 24 आवर्स आपके पास है एंड यू ऑल नो कि दिस मिस्टर हैज बीन स्क्वीज्ड. यू आरंट यू अवेयर ऑफ इट? एंड इफ आई एम सेइंग 20th मार्च इज द लास्ट टीचिंग डे, एवरी टीचर इज गोइंग टू गिव यू लॉट्स ऑफ वर्क, सो यू हैव टू डू इट. और मेरा तो ग्रुप प्रोजेक्ट दे रही हूँ, सिंगल प्रोजेक्ट तो दिया नहीं है मैंने आपको. अगर मैं 15 स्लाइड्स कह रही हूँ, मीन्स 2-3 एक स्टूडेंट को देनी है, ओके. और अगर मैं प्रोजेक्ट फाइल कह रही हूँ, दैट कैन ऑल्सो बी ऑफ यू नो 15 पेजेस, 3-3 पेजेस. एक स्टूडेंट एक प्रोजेक्ट नहीं बना सकते 3 पेजेस का. मैम 5-10 कर दो ताकि थोड़ा ग्रुप एफर्ट भी कम हो जाए. एक्सक्यूज मी सिमा जी, इफ यू डोंट वांट टू गिव डोंट गिव. नहीं मैम 5 सही है भाई. 5 फॉर द टॉपिक इज सो सिंपल. आपके पास कंटेंट भी नहीं मिलेगा इतने 5 स्टूडेंट्स को डिवाइड करने को. व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट 10 स्टूडेंट्स? कुछ तो सोचो आप. मैंने अभी लास्ट क्लास में 2 स्टूडेंट्स को दिया था, देन आई रियलाइज वी डोंट हैव एनी टाइम. अब मैंने 5 स्टूडेंट्स का उनको भी बोल दिया, आपको भी कर दिया. IT3 के साथ मॉर्निंग में क्लास थी, तो आई डिवाइडेड द होल क्लास इन 2 स्टूडेंट्स पर ग्रुप. Then I realized that I don't have time. 20th March teaching is going to be over. 21st से आपकी preparatory leave start है. तब तो अगर आप ज्यादा कर दोगे, तो अगर linger on करो कि मैम इस week नहीं next week start करो, तो your preparatory leave will be disturbed. Do you want that, students? I don't think you will be, you know, interested in disturbing your preparatory leave. Yes, no, please reply. ये सिमरजीत बोलो बेटा, बोलो तो आपकी प्रिपरेटरी लीव डिस्टर्ब हो जाएगी. ठीक है ना? तो जल्दी जल्दी कर लेंगे, काम भी खत्म हो जाएगा एंड एवरीथिंग विल बी ऑन अ राइट ट्रैक. बिकॉज आई हैव टू गिव 100 मार्क्स की असेसमेंट एंड बाय 20th मार्च मेरा सारा काम होना चाहिए ना. उसके बाद यू हैव टू प्रिपरेटरी लीव एंड देन योर एग्जाम्स. Are you aware of your academic calendar or should I share with you? हाँ मैं गेजुन से मैं 20 मार्च के बाद से पेपर होंगे, ये ऑनलाइन उस पे होंगे IPO की वेबसाइट जो वो बेटा IPO से ही पता चलेगा. जस्ट जो मैं please share the calendar. Yes, I can share the calendar in your I'll give it to Angad and Manmeet. They can share it with your unofficial group. Okay ma'am. Okay. Yes ma'am. So your 20th March is your last teaching day. 22nd March से 28th March आपकी preparatory leave है. 29th March से आपके exams है till 11th of April. और 12th of April से आपका next semester start हो रहा है, second semester. तो आप कुछ सोच लो, there is no time at all, isn't it? Rather, it's a task for me also to say कि जो हम 6 months में करते थे, we have all to do in few months, it's a few weeks itself. We also don't have time. Okay? Is everybody fine?
I want you to be comfortable, very much comfortable, dear students. Yes, please reply. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. And I do understand that will be a task for you. ठीक है, आगे हर subjects आपको आएंगे काफी, हर कोई दिन आपको assignment भी देगा, एक class test भी होएगा. But ये सबके साथ है. You have to put in lots of efforts for this whole 1 month. This will be a rigorous month for you, everybody. I do agree. But it's not only with my, I know every subject teacher is going to, you know, bully with lots of work to you. But we all have to justify to internal assessment bhi to final karni hai na beta. Nahi hogi to your preparatory leave mein main aapko classes mein bulaungi, then you won't be comfortable at that time. Aapko self study ka time milta ho raha hai preparatory leave. Aur this is subject ka, I told you, aapka income paper hi nahi hai. Right? तो ये पूरा 100 मार्क्स इंटरनल असेसमेंट है. अच्छे से करोगे तो आपके ओवरऑल परसेंटेज आपके अच्छे होएगा. मे बी सम स्टूडेंट इज वीक इन मैथमेटिक्स, सम इन वीक इन फिजिक्स और सम इन एमपी एनीथिंग. दिस सब्जेक्ट कैन सेव यू, योर परसेंटेज कैन बी इंक्रीज्ड मेनी फोल्ड्स इफ यू गेट गुड मार्क्स. यू ऑल आर अवेयर ऑफ 20 मार्क्स जो आपके एमसीक्यूज है. आई थिंक मेनी स्टूडेंट गॉट 20 ऑन 20. एम आई राइट? Yes, no, please. Yes, students. Ma'am, MCQs का result तो आपको immediately पता चल ही गया था. 10 marks का मेरे को subjective का check करके I'll let you know. Okay, give me a week time or 1.5 weeks. I'll let you know. और बाद में फिर आपको मैं जब भी आपके हो जाएगा PowerPoint presentation, प्रोजेक्ट असाइनमेंट एंड टेस्ट, 70 मार्क्स और ऐड हो जाएंगे, जो 100 मार्क्स की लिस्ट होगी. आई फाइनलाइज इट एंड आई शेयर इट विद यू आल्सो. आपको एटलीस्ट एक सब्जेक्ट का पता चल जाएगा बिफोर गोइंग फॉर योर एग्जामिनेशन कि व्हाट आर यू स्कोरिंग इन ह्यूमन वैल्यूज एंड प्रोफेशनल एथिक्स. दो इट्स अ नॉन यूनिवर्सिटी पेपर, बस इसके 100 मार्क्स ओवरऑल परसेंटेज में इंक्लूड होते हैं. गॉट इट? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. You are right. Sir, तो छोटा हो गया पर सिलेबस कम नहीं हुआ. This is the university direction. We also had you. देखो मेरा तो जो non university paper. What about other subject teachers? We all requested the you know director HODs कि मैम सिलेबस भी reduce होना चाहिए. But this university did not accept it because ठीक है थोड़ा स्क्वीज कर रहा है सेमेस्टर, बट आपको नॉलेज भी तो होनी चाहिए. आप इंजीनियर्स बन रहे हो, कोई ग्रेजुएशन नहीं कर रहे. इट्स नॉट अ सिंपल ग्रेजुएशन कोर्स, इट्स अ प्रोफेशनल कोर्स, इजंट इट? यस स्टूडेंट्स? यस मैम. तो थोड़ा आपको हार्ड वर्क करना ही पड़ेगा. आई डू अंडरस्टैंड आपके एग्जाम्स अभी खत्म हो रहे हैं, आपको ब्रेक भी नहीं मिल रहा. I do understand. In fact, every teacher understands. But we are also helpless because अगर अभी नहीं आप सुबह क्लासेस ले, अभी आपको इंस्ट्रक्शंस नहीं दिया, it will be too late for you. Got it? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. अब these topics हैं. अब ये topics भी बहुत simple हैं. And जो मेरे पास जो book है उसमें जो टॉपिक्स हैं, आई मेक अ पीडीएफ ऑफ इट और गूगल क्लासरूम पे अपलोड कर दूंगी. एंड यू कैन गेट लॉट्स ऑफ कंटेंट फ्रॉम यू नो गूगल आल्सो, लॉट्स ऑफ इमेजेस आल्सो दैट यू कैन ऐड इन योर प्रोजेक्ट फाइल टू मेक इट मोर यू नो इम्प्रेसिव. अभी मैंने आपको हैंड रिटन प्रोजेक्ट नहीं कहा, दैट अगेन वुड बी एन अ टास्क, इजंट इट? मैंने आपको सॉफ्ट कॉपी मांगी है ना. यस इमरजीत, सॉफ्ट कॉपी है ना, हैंड रिटन होता तब बहुत डिफिकल्ट फॉर यू. यस ओके, आई एम कोऑपरेटिंग द बेस्ट आई कैन डू फॉर यू. जो मेरे प्रीवियस ऑफलाइन क्लासेस होती थी उसमें मैं हैंड रिटन प्रोजेक्ट्स लेती थी, बट दिस सेंस इट्स एन ऑनलाइन मोड एंड मोर ओवर यू डोंट हैव टाइम. आई डू अंडरस्टैंड योर प्रॉब्लम बट आई नीड समथिंग प्रूफ टू जस्टिफाई माई 70 मार्क्स ऑफ इंटरनल असेसमेंट. ऐसी तो नहीं ना दे दिया जाएगा बेटा. Got it? Your every mark will be justified.
Ma'am, for the presentation, we have to like say anything about it, or we should go for a procedure, like first introduction, then important, then any advantage. If five students कर रहे हो तो proper organized way में करोगे ना, ये तो आपसे कुछ ढंग से होएगा ही नहीं. आप five students का एक group बनेगा, तो you divide the topic कि किसने कौन सा content क्या बोलेगा. अगर 15 slides या 3-3 slides सब divide करोगे, सब दिन एक ही topic तो नहीं बोल दोगे. टेक्नोलॉजी और इस पे बोलते हैं तो फिर कैसे कैसे एक बार एक थोड़ा एग्जांपल दे सकते हो. सारे ग्रुप मतलब अलग अलग टॉपिक्स चूज करेंगे ना, मतलब ये सारे टॉपिक्स अलग हैं, 12 टॉपिक्स हैं. नहीं नहीं मैम, उसके कहने का मतलब है कि जैसे जो ग्रुप्स बनेंगे, ऑल ग्रुप्स हैं जो जैसे 60 बच्चे हैं, तो अलग अलग ग्रुप्स अलग अलग टॉपिक लेगा ना, सेम टॉपिक तो नहीं हो सकता ना. ये मैं बोलती हूँ 5 स्टूडेंट्स को एक ही टॉपिक मिलेगा. नहीं नहीं मैम, जैसे मैम जैसे 60 बच्चों के पांच पांच करके ग्रुप जो बनेंगे वो 12 ग्रुप्स बनेंगे, तो 12 ग्रुप के 12 ग्रुप्स अलग अलग टॉपिक लेंगे ना, सेम तो yes, जो मैंने चैट बॉक्स में लिखे हैं, आई रिटन 12 टॉपिक्स इन द चैट बॉक्स, देखे है ना आपने अभी. हाँ जी मैम, वो सारे 12 टॉपिक्स आप कोऑर्डिनेट करो सीआर के साथ, whom you are comfortable with. Who does ye list banegi for 60 students of your class, and then we'll organize it. The PowerPoint presentation hogi wo aapko karni hai. Agar technology and society jaisa topic hai, so first somebody will explain what is technology, then second will explain what is society, then how they are related and what are the pros and cons on it. So that's make a 5 students topic. ओके मैम ठीक है, समझ गए ना. यस मैम, तो दो दो तीन तीन स्लाइड्स हर एक स्टूडेंट को बनानी है, नॉट अ बिग टास्क एट ऑल, बट एक इमेज जो प्रोजेक्ट फाइल बनेगी उसमें आप इमेजेस इंक्लूड करो, 15 की स्लाइड्स हो जाए पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में, और जो प्रोजेक्ट फाइल है वो भी अगर आप 2-3 मैक्सिमम अगर आप इमेजेस डालोगे तो आप 4 पेजेस कर लो, नहीं तो 2-3 पेजेस कॉन्टेंट रिलेटेड, 15-20 पेजेस का 5 दिनों का प्रोजेक्ट फाइल बनेगा, इट्स नॉट अ बिग टास्क एट ऑल. Soft copy. Okay, if two groups do the same topic. No, not at all. It's not okay. मैम तो फिर अब decide कैसे करेंगे? कोई कहेगा कि मुझे इस पे करना है. Oh, but that मेरे को तभी तो on मेरे को offline तो है नहीं मैम, ऐसे मुश्किल हो जाएगा कि कौन कौन सा topic. बेटो और कितना cooperate कर रहे हो? मैम या तो आप ही group बना दो. मतलब नहीं आप बना लेते हैं, लेकिन topics आप दे दो सबको. Yes. Okay, I have no issues. I was doing this with my previous class when they had a problem. Ma'am, we don't know that person. उनसे हमारी कभी बात ही नहीं हुई है. How can we coordinate with them? No, ma'am, आप ही बना दो coordinate तो ये आवश्यक है. Ma'am, yes, coordinate हो जाएगा. आप groups बना दो खुद ही. Ma'am, groups हम बना लेंगे. आप topics दे देना groups को. Topics तो मैंने लिख दिए हैं just जो. नहीं ma'am, groups आप groups को आप assign कर देना. Assign ma'am आप कर देना. हम ग्रुप बना देंगे, 12 ग्रुप्स हम डिवाइड कर लेंगे आपस में, तो ठीक है ऐसे कर लो. अगर मनमीत आप ग्रुप्स बना दो, ये टॉपिक्स जो है वो मैं नेक्स्ट क्लास में मैं डिवाइड कर दूंगी. यस सर, बट मैं तो आई बी वेरी स्पॉन्टेनियस इन इट, आई डोंट नो मैम फिर ऐसे आसानी रहेगी ना मैम, फिर कोई लड़ेगा नहीं कि मेरे को ये टॉपिक चाहिए, मेरे को ये टॉपिक चाहिए. ओके ओके फाइन, ओके ठीक है, वी डोंट वांट एनी फाइट्स इन द क्लास. It will be a very professional way we'll be doing. Okay, fine. Angad, Manmeet, you have to just organize 5 students group for me. Okay? Then I'll assign the topics of the topics I've written in the chat box. Is it okay with you, everybody now? Okay, ma'am. Yes, everybody, please. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes. Okay, because I don't want that you should fight and club the CRs of the class also. They really work a lot for you people and care for you a lot. So just they'll help me out in defining the group, that's it, of 5 students in 1 group. And then I'll assign the topic in the next class. Is it okay now? ओके मैम, एक लास्ट ग्रुप जो 3 बच्चों का होगा उससे बढ़िया कोई 3 ग्रुप 6 बच्चों के होते तो वो ज्यादा बेहतर नहीं होता, क्योंकि 58 बच्चे हैं तो 55 मतलब 11 ग्रुप में कोई दिक्कत नहीं आएगी. जो लास्ट ग्रुप होगा वो 3 बच्चों का होगा तो वो 3 बच्चे तो कम हो जाएंगे, तो अगर वो 3 बच्चे की जगह 6-6 के 3 ग्रुप बना लेते हैं, 6-6 के 3 ग्रुप हो जाएंगे.
अगर मैम आपको कंफर्टेबल है तो नहीं तो वो तीन बच्चे अपना देख लेंगे क्या करना है। यहाँ पे मैम है तो सही, मेरे को तो दिख रही है, कुछ नहीं दे रहा शायद, कुछ ग्लिच आ गया मेरे ख्याल से। मैम आपका माइक म्यूट है, स्पीकर भी शायद खुला तो है भाई, अनम्यूट है भाई। अबे भाई हेडफोन या उसमें भी कोई माइक होता है भाई, वो भी म्यूट हो सकता है। अबे चलो इस बात मत लड़ो, मैम निकल गई, मैंने कहा था मैम म्यूट होगी। भाई साथ दे दिया करो भाई, दे दिया करो भाई, मैंने तो दिया ही था, मैम ने मेरे को ऊपर दे दिया, मैं सुन गया बेचारा, उसको सुन लेते जब अटेंडेंस होगी तब बंद कर। सीआर वगैरह में से कोई पूछ लो भाई, मैम को मैम आ गई, आ गई ना। Yes, students. There was power failure at my home. I got disturbed also. Yes, हाँ बोलो बेटा। हम पूछ रहे थे कि जैसे 58 बच्चे हैं ना हमारे बैच में, तो जैसे 11 ग्रुप तो 5-5 के हो जाएंगे, पर जो 12th ग्रुप होगा वो तीन बच्चे। तो last three students का हो जाएगा। तो मैम मैं वही कह रहा था कि वो उससे बढ़िया ये नहीं होगा कि वो तीन बच्चों की जगह वो तीन ग्रुप हो जिसके अंदर 6-6 मेंबर हो जाएंगे। अगर ठीक है आप ज्यादा कुछ है नहीं लिखने को, देन आई कैन लीड दिस टॉपिक, इसमें कुछ ज्यादा आपको कंटेंट भी नहीं ज्यादा है। आई डोंट नो व्हाट 5 स्टूडेंट्स विल डू आउट ऑफ इट। मैम जैसे अब ग्रुप बनेंगे तो ग्रुप तो रैंडमली बनेंगे, तो मैम जो बच्चे रह जाएंगे वो फिर उनको खुद ही बोलना पड़ेगा मैम, क्योंकि हमें पता नहीं होएगा उस हिसाब से। वो तो बेटा सीआर विल हेल्प मी आउट विद दिस, अंगद एंड मनीत। यस मैम, हम देखते हैं कि कोई भी स्टूडेंट रह ही ना जाए, क्योंकि सबके मार्क्स लगने हैं ना। यस मैम, वी हैव लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स। यस ओके, आई होप यू आर नॉट कंफर्टेबल विद इट। इनिशियली सबको लग रहा था अरे बहुत काम आ गया, बट नाउ अब आपको पता चल गया ना, आपको अपना कॉन्ट्रीब्यूशन पे नहीं लिमिटेड फोकस रखना है। 2-3 स्लाइड्स एंड 3-4 पेजेस, दैट्स इट, नॉट अ बिग इशू एट ऑल। ओके यस मैम। यस आई वांट रिप्लाई फ्रॉम द होल क्लास। यस मैम। Yes, ma'am. Yes, okay. अब तो शॉक में नहीं ना हो आप लोग सब, आई होप यू आर ऑल फाइन नाउ। मैम नहीं, मैम शॉक तो है ही नहीं, वो तो वैसे आई डू अंडरस्टैंड, एकदम से सब सारे सब्जेक्ट्स का काम आ जाता है, यू गेट यू नो कंफ्यूज कि अरे अब क्या होएगा, सो मच वर्क, बट यस यू प्लीज रियलाइज। थोड़ी देर पहले भी मतलब हमारी इससे पहले एमपी की क्लास थी, सर ने हमें एग्जाम से पहले एक वो करवाई थी शीट, और सर ने कहा था कि वो शीट ना मैं एग्जाम के बाद एक हफ्ता दूंगा करने के लिए, बट सर ने वो सर ने अगले जैसे एग्जाम हुए उसके बाद एक और शीट करवा दी, और कह रहे हैं दोनों एक हफ्ते में सबमिट करनी है, और उसके बाद एक प्रोजेक्ट भी दे दिया। 126 मनप्रीत मैम से बात करो ना। मनमीत मैम की अभी तक क्लास नहीं हुई थी, और मनप्रीत मैम से क्लास में हमारे बैच के बच्चे मेंटर से बात करते कुछ गलत ही करा देते हैं एंड में। एक बार सर से हम खुद बात कर लेते हैं, नहीं होता फिर बात करेंगे मनप्रीत मैम से। ओके आई कैन कन्वे दिस मैसेज टू मनप्रीत मैम एंड शी यू कैन टॉक ऑन योर ओन आल्सो, आई कैन टॉक टू हर आल्सो, शी विल कन्वे द प्रॉब्लम ऑफ योर 126 पेजेस इज अ बिग टास्क एंड दैट आल्सो हैंड रिटन।
I can talk to Manpreet friend, she'll talk to Gurjinder sir for that matter. मैम अगर आप कर सकते हो तो मैम बड़ी वो हो जाएगी। Yes, I can talk to Manpreet ma'am for that matter. I'll just talk after this class. Thank you so much, ma'am. Okay. Any else? Any problem now? मैम एक डाउट था मैम, ये जो छह ग्रुप बना सकते हैं तो हमारा बन रहा है तो कोई बात ठीक है वो छह अभी कहाँ से बन गया बेटा ग्रुप, अभी तो कुछ स्टार्ट भी नहीं हुआ अभी को थोड़ा बहुत जानते हैं इसीलिए बोला था कि हमने टोटल 6 का एक बनाया था। भाई मैम ने बोला कि 55 बन जाएंगे ना तो लास्ट 3 स्टूडेंट्स बनेंगे ना उनको मैं ऐड करूंगी राइट। पहले 5 स्टूडेंट्स का बनने दो फिर जो लास्ट 3 स्टूडेंट्स बचेंगे उनको मैं एक एक ग्रुप में ऐड कर दूंगी। तो मैम 5 स्टूडेंट्स का बन चुका है और जो लास्ट 3 स्टूडेंट्स है उसमें से एक और हमें जानता है तो हम ऐड कर लें पहले से ही। Yes. What did you say, Amar? I couldn't get it. मैम कोई रूट नहीं होगा मैं ये कह रहा था। हाँ नहीं होना भी नहीं चाहिए। Do in a very polite manner, courtesy, polite manners has to be maintained. अच्छे से करो आप लोग सब अच्छे से करोगे। Don't worry at all. All teachers are very cooperative. We all understand your problems, but it's that we have to justify our marks, what we are giving to you. That's it. ऐसे 100 मार्क्स का पेपर अभी 20 का आपने एमसीक्यू 10 अब 30 मार्क्स पे बेसिस पे मैं सारा और 70 मार्क्स तो आई कांट गिव देम ना। आई हैव टू जस्टिफाई कि मैंने 70 मार्क्स कहां बच्चों को अलॉट करे। तो इसलिए छोटा सा टास्क दिया आपको, इट्स नॉट अ करने बैठोगे तो यू इट्स वेरी इजी। मैंने हैंड रिटन कुछ नहीं मांगा, सॉफ्ट कॉपी मांगी है। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन भी 3 पेजेस की और जो फाइल है उसमें आपको 4-5 पेजेस देने हैं सॉफ्ट कॉपी, नॉट अ बिग इशू एट ऑल। हम एक बारी ना हम मैम गुरजिंदर सर से बात करके देख लेंगे, अगर वो टाइम एक्सटेंड करते हैं तो ठीक है हमें भी थोड़ा कंफर्टेबल हो जाएगा, नहीं तो फिर मैम आपको बता देंगे थर्सडे को, फिर आप बात करके देख लेना एक बार। ओके नो प्रॉब्लम, आई डू इट। पहले हम अपने एंड से कर लेंगे फिर आप कर लेंगे, ऐसे अच्छा लगेगा ना। आप बात नहीं हुआ तो डू लेट मी नो, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। यस मैम आप रहने देना, हमने मतलब सर से रिक्वेस्ट करी है, सर कह रहे थे कोई बात नहीं थोड़े दिन कर लेंगे, आप रहने देना मैम। सर कॉर्पोरेट कर लेंगे थोड़ा। ठीक है बोलो सर, 126 पेजेस इज अ वेरी बिग टास्क और हैंड रिटन तो हो नहीं सकेगा राइट। यस मैम, यस मैम, यस। ओके सो I've given a task for Angad and Manmeet. They'll work upon it and we'll meet on Thursday again. And then I'll assign the topics to all the groups. Okay? Yes, ma'am. Should yes, I leave ma'am. The class now if you all permit me? Yes, ma'am, yes. Angad, Manmeet, please take the attendance of the class. Okay, ma'am. Don't leave the class, please. I'm done. Okay, fine. So, students, should I leave the class now? No doubts or inquiries. If you have, you can ask me. And if you permit, I can leave the class then. Yes, reply, please. Yes, ma'am.
Yes, ma'am. Okay, welcome. Take care. Thank you, ma'am. Welcome, everybody. हेलो हेलो बताओ क्या हुआ, पूरा ढंग से बताओ भाई। डिसाइड ये हुआ है कि ग्रुप बनाए जाएंगे पांच पांच के, 11 ग्रुप, जो तीन बच्चे रह जाएंगे वो सीआर को बताएंगे कि कौन कौन रह गए, सीआर बताएंगे आगे। भाई ये नहीं रहा ओए पागल, मैम को आगे बताएंगे। मैं कह रहा हूं यार कि खुद ना डिसाइड कर लेते हैं, उसके बाद डिसाइड कर रहे हैं भाई, तो खुद ही डिसाइड कर लेते हैं।